हेलो गाइस, ये हम लोग कुरंगा बना रहे हैं। मिट्टी का अंदर में हम लोग ग्रैंड बना रहे हैं, कुरंगा बोलता है। यहाँ से आपका बहुत दूर जाने वाला है। अभी देखो गाइस, इसे हम लोग कुरंगा बना के रखा है। देखो अभी यहाँ से जाके फिर ये बना रहे हैं। बना जाके हम लोग आपका इधर बना के फंस गया, फिर यहाँ से फिर बनाने वाला है। देखो गाइस, देखो आता है।